जनता वाइब न्यूज। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की बड़ी खबर से। हरदोई जनपद के वन रेंज कछौना क्षेत्र के ग्राम निर्मलपुर ग्राम कहली के झाबर नामक तालाब के पास लगभग 20 वर्षों से रह रहे सारस पक्षी व 2 बच्चों को मृत देखा तो ग्रामीण हक्का बक्का रह गए। सूत्रों की माने तो तीनों पक्षियों की मौत जहर देने से हुई और इस घटना की जानकारी ग्रामीणों ने समाज सेवी पुनीत पटेल को दी। मौके पर पहुंचकर समाज सेवी से संबंधित अधिकारियों को सूचना दी। सारस की मौत के जिम्मेदारों के प्रति रोष देखने को मिल रहा है। ग्रामीणों ने शासन प्रशासन से मांग करते हुए कहा कि दोषियों के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। रंजन कंछौना विनय कुमार सिंह ने बताया कि मौके की जांच कर कार्रवाई की जाएगी।